तो यार वेलकम टू अवर चैनल। तो सबसे पहले आप हमारे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब कर दीजिएगा। इस मैच में हम रखने वाले M416 प्लस कार 98 चैलेंज इन TDM। तो भाई अभी मैच शुरू हो रहा है यार देखना यार कितना लैग मारेगा आज। ओह भाई हम बीच में से और कितने बंदे हैं यार। यार लैग बहुत ज़्यादा मार रहा है यार। ओ भाई ये पीछे से आ गया यार। भाई क्राउड एंड शूट यार बहुत ज़्यादा फायदा आता है यार। यार वो बिल्कुल एक गेम मौका था यार। तुमने यार वहाँ पर एक ऐड कर दिया यार। भाई यार इसके बॉडी शॉट थे यार मेरा। Be careful. You're losing the game. The blue team doesn't have a lot of time left. Dead. भाई पिंग भी यार बहुत ज़्यादा यार। पिंग की वजह से हो रहा है। अब आई यार पिंग, मुझे 84 पिंग आई है यार। Red team victory. पीछे से कार 98 यार। यार मैं मैच के बीच में भी आता यार। यार कोई नहीं, एक और TDM देखते हैं यार, कुछ ज़्यादा किल मिलते हैं तो यार। एक यार पिंग भी बहुत ज़्यादा हो रही है। मेरे दोस्त तो मैच में है यार। हम गेम शुरू करते हैं। हाँ भाई अभी यार आज ग्लिच भी चल रहा है यार। मुझे लग रहा है कि ग्रेनेड जो आता है ना उसकी आवाज़ नहीं आती यार एक बार।
आज मैं सोलो में ऐसे ही मरा था यार। ये बहुत गंदा गलती चल रहा है यार। जैसे ग्रेनेड अपने पास आता ना, कोई आवाज़ होती है यार, फिर ये मर जाता है। मेरे साथ भी यार TDM में भी हुआ भाई एक दो बार। Team match. Let's go. The blue team has scored for the first time. तो यार आपका हो गया कार 98 तो चलाई। Cover me. ओ भाई साहब, यार ये आउटफिट क्या रन Reloading. बाहर एक बंदा आ गया। Target down. Cover me. ओ यार बिल्कुल हेड था यार, वो बिल्कुल एक एमओ का था यार। मेरी हेल्थ काफ़ी डाउन थी यार। ओ भाई ओ भाई ओ भाई, ये बाहर बंदे इसके ऊपर चढ़ जाते हैं यार, तो पता भी नहीं। यार भाई ये तो यार धोखा है यार, इतने एमओ यार। पिंक का इशू चल रहा है यार। Reloading. यार पिंक का यार देख यार, लैग मार गया यार। Clear. Cover me. ओ भाई साहब, अब Dead. ये बंदा क्या कर रहा था यार। Clear. भाई देखो भाई, अब भी यार एक सेकंड पहले देखना, अब ग्लिच था भाई, वही ग्रेनेड वाला। ग्रेनेड आया यार, आया पता भी नहीं। Reloading. The blue team. और M762 यार, वाकई में एक पिंक का इशू यार, रिकॉर्डिंग के टाइम यार। भाई ओ भाई पीछे से भाई, ये अपने सभी टीममेट को मार देगा, जल्दी से जाना होगा। Cover me. Reloading. Dead. ये भाई पट्टे से हेड दिया भाई। Enemies down. ओ भाई साहब, मैं पीछे भाई साहब, 3 बंदों ने। ओ यार देखो भाई, देखिए फिर से ग्लिच आ गया यार। ये ग्लिच की वजह से यार पता ही नहीं चलता यार। पहले तो नेट की वो सुन जाती थी यार, ज़्यादा आवाज़ आ जाती थी। Nice shot. Reloading. ओ भाई साहब, कार 98 का। ओ भाई फ्रैग ग्रेनेड यार, ये ग्लिच बहुत गंदा है यार। Be careful. भाई You're साहब, losing the game. ये The red ग्लिच team is about to win.
रेडी स्कोप Cover me. भाई साहब देखिए भाई एक ग्लिच यार Half of the match is over.